फिल्म जो है उसका अगर आप छोटा सा हमें वो बता सकेंगे किस चीज़ की स्टोरी है? देख तो हम खुद लेंगे, जी जी मगर पता तो हो देखने क्या जा रहे हैं। छोटा सा साइनॉप्सिस हाँ, आपको साइनॉप्सिस। चाहिए। मुझे इतनी आदत हो गई है तो मैं क्योंकि टेड स्टेज पे इस साइनॉप्सिस को इतना बोलता हूँ तो द फिल्म इज़ अबाउट टू कैरेक्टर्स फ्रॉम सेपरेट वॉक्स ऑफ लाइफ. One an apprentice glass blower learning from his father in their artisan glass shop. The other a gifted violinist struggling to find her own unique voice on the instrument. Wow. And the film follows both characters through their formative years as the growing threat of war strains their relationship. तो ये फिल्म का समझे बेटा आप लोग? साइनॉप्सिस समझे? ये है। ये है सब। इतनी सी बात। अच्छा डीनो भाई आपका कैरेक्टर इसमें है मलिक का। मलिक क्या है? विलन है? मलिक बुरा आदमी है? विलन तो नहीं है, विलन बिल्कुल विलन नहीं। बिल्कुल नहीं है। कौन है मलिक का कैरेक्टर यूनिक इस तरह से है कि वो विंसेंट के कैरेक्टर को थोड़ा तंग करता है, थोड़ा करता है। लेकिन उसको मैं आई कांट गिव माय स्टोरी। नहीं द फिल्म में हाँ टॉक अबाउट द स्टोरी। भाई तो अलीस जो है, जो मेन कैरेक्टर है, उनसे उनको मोहब्बत है, बचपन से उनको पसंद करते हैं। सर मेरी बच्ची चुराने की कोशिश कर रहा होता है, मैं आपको बता रहा हूँ। कहानी है। तो अब वो दिखाया कि वो भी विंसेंट और एलिस के साथ बड़ा होता है, वो आगे जाके एक सोल्जर बनता है। और मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, लेकिन उसका कैरेक्टर शुगल भी है। आप थोड़ा सा उसके कैरेक्टर को देख के आपकी हट भी जाती है, थोड़ी हट भी जाती है उसके कैरेक्टर को देख के, लेकिन यही उसका शुगल है, यही उसका एक एलिमेंट है जो और आप द मूरू उसके अंदर है प्रोटैगनिस्ट जी, आप उसके मेन लीड हैं, तो आपका नाम उस फिल्म में बनाया गया है विंसेंट। जी बिल्कुल। विंसेंट आलू वाला नहीं सर, सॉरी ऑलिवर, सॉरी ऑलिवर आलू वाला नाम बता रहे हैं, आलू वाला लगा। आलू वाला विंसेंट ऑलिवर जी। और इसमें आप एक ऐसे आदमी का किरदार, बच्चे का किरदार अदा कर रहे हैं जो बड़े होके क्या सर बड़ा होके मैं बन जाता हूँ, मेरी आवाज आ जाती है, बच्चे की आवाज किसी और ने की, क्योंकि दास्तान जो है ना वो काफी लंबी है। तो सफर जो है ना वो काफी यादगार, एक लंबा सफर है पूरी जिंदगी का एक तरह से। विंसेंट कैसे बोलता था? अगर विंसेंट यहाँ होता और मैं उससे पूछता विंसेंट क्या हाल है तुम्हारे, तो जवाब क्या देता विंसेंट? मैं बिल्कुल अपनी आवाज इस्तेमाल किया, कोई बिल्कुल बेहतरीन हूँ सर। पूछ नहीं रहा था। दीनो भाई आपने कोई आवाज बदली? आप वॉइस ओवर आर्टिस्ट हैं, आपको तो शौक होगा ये काम करने का। आप मुझसे सवाल पूछें। दीनो भाई कैसे हैं आप? दीनो तो नहीं, आप सॉरी कैरेक्टर से पूछें। मलिक कैसे हो? ताबिश भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे? अच्छा इतना एनिमेटेड भी है, थोड़ा सा एनिमे में लाउड रहना पड़ता है। Not really. सर मैंने पूछा यही सवाल कि मैं आप चाहते हैं क्योंकि मुझे आवाजें बनाने का बड़ा तुम्हें क्या लगता है मैं ऐसे नहीं बोल सकता? मैंने कहा मैं इस तरह की कोई आवाज बनाने की कोशिश करूँ, उन्होंने कहा नहीं भाई आपने अपने आप पता है सीन्स पे डिपेंड करता है। कुछ ऐसे सीन थे जहाँ मैं थोड़ा सीरियस भी हुआ था, जैसे अलीस, वो जो ट्रेलर के अंदर भी है, अलीस मैं ये सब तुम्हारे लिए कर रहा हूँ, तो ये भी मैं लाया था। तो वो कैरेक्टर पे डिपेंड करता है। फिर कुछ आवाज़ें भी ऐसी निकालनी पड़ी हमें, कहीं जो कि सबसे मुझे शुगर, जो मैं अभी बता भी रहा था कि हम लोग में बैठे हुए थे, कि कुछ आपको डबिंग का सबसे बड़ा जो मजा आता है ना कि चीजों की आवाज निकालनी पड़ती है। हाँ, जैसे अगर आपकी नी यहाँ लग गई तो आवाज आएगी अच्छा आप स्टूडियो में, वहां तो कुछ ऐसा हो नहीं रहा, सिर्फ आवाजें निकाल रहे हैं, तो जो बाहर खड़े लोग हैं वो क्या समझ रहे होते हैं कि यार ये क्या कर रहे हैं यार, ये आर्टिस्ट है यार, हाँ वो कर रहे हैं। लेकिन शुगल है, शुगल तो है ना। मैं भी एक पोटेंशियल वॉइस ओवर आर्टिस्ट हूँ। हाँ, बहुत सारी चीजों के पीछे मेरी आवाज है। अच्छा, बहुत सारी चीजों। क्या आवाज है? ओके, फिल्म देखिए। ये किसके पीछे आती है? ये किसके पीछे आवाज है? ये आती है बस।